हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दैट इज़ गेट इट क्लियर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ। जो इन्फॉर्मेशन जो है 817 के टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड है। फ्रेंड्स, आज शाम को ही बोर्ड वालों ने एक प्रेस नोट जारी किया है जिसमें उन्होंने ये मेंशन किया है कि जिन भी बच्चों का 27 अगस्त से लेके 5 सितंबर तक टाइप टेस्ट होना था, वो टाइप टेस्ट जो है वो स्थगित कर दिया गया है। क्योंकि फ्रेंड्स, हाई कोर्ट में किन्हीं बच्चों ने मिलकर ग्रुप ने एक रिट पिटीशन डाली है जिसमें उन्होंने मेंशन किया है कि इस भर्ती पर जो है वो स्टे लगना चाहिए, और उन्होंने कुछ बातें जो है वो रखी हैं। फ्रेंड्स, इसमें घबराने वाली कोई बात है नहीं है, क्योंकि कोर्ट जो होता है वो हर किसी को अपना पक्ष रखने का टाइम देता है, वही टाइम उन लोगों को मिला है। और फ्रेंड्स, इसमें घबराने वाली कोई बात है नहीं है कि आपने अपनी प्रैक्टिस जो है वो टाइपिंग की जारी रखनी है, क्योंकि जैसे ही इस पर से स्टे हटेगा वैसे ही क्या करेंगे, बोर्ड वाले एक नया शेड्यूल जो है वो इन स्टूडेंट्स के लिए जारी करेंगे। तो फ्रेंड्स, हम उम्मीद करते हैं कि हमें हाई कोर्ट से जल्द ही क्लियरेंस मिल जाएगी, ताकि जो फर्दर प्रोसेस है वो बोर्ड वाले अपनी क्या कर सकें, कंप्लीट कर सकें। थैंक यू।